मुझे गिफ्ट चाहिए। पापा मुझे गिफ्ट चाहिए। क्या चाहिए आपको? गिफ्ट। गिफ्ट। ओके, क्लोज योर आईज। अभी ओपन नहीं करना, तब मैं बोलूँगा तब ऊपर करना, ओके? और दिस इज काव्या's गिफ्ट. I have to give it to Kaju. Kavya. Okay, listen. Open your eyes. Here it is your gift. Wow, Daddy, thank you. बोलो थैंक यू. Thank you. चलो इसको अब आपको करना है ओपन. Okay. ओके? Okay. चलो ओपन. Okay. वाओ, 2 पैकेट्स. आपके पास तो 2 पैकेट आगे दिखाओ. सीधा करके दिखाओ. Look, package. स्लाइम. Slime. जिसको मैं बनाने वाली हूँ, वो भी बाउल में डाल के. बाउल में? बाउल. बाउल ओके. में. देखो guys, ये glue. इसको टेप से किया. इसको टेप पर काट. आप बना सकते हो आप उसको Yes. अकेले? No. नो. Yes, बना सकते हो. यू नीड माई हेल्प. No. मैं बना सकता हूँ. ऐसे नहीं खुलेगा आपसे वो. वाओ! ये पॉम पॉम नहीं आते हो? हाँ. आप जानते हो ना सबको. हाँ यार. क्योंकि ये अब तो बहुत this is a spoon. Next spoon. This is the colors. This is the activator. This activator. ऐसे दिखाओ, अच्छे से दिखाओ एक्टिवेटर को. Activator. ओके. और ये क्या होते हैं? कप्स. कप्स. कप. इसमें हम बना सके. ओके. और ये है ग्लू. ग्लू. ग्लू नहीं है, स्लाइम ग्लू है. स्लाइम ग्लू. स्लाइम ग्लू. ओके. इसको डालते पहले बाउल में. ओके. Yes. फिर कलर्स. वन मोर कलर. अरे 2 वाह. कलर चाहिए. और तीन 3 ग्लूज. one स्पून. मिक्स स्पून. इसके लिए तो वो चाहिएगा हमें बड़ा बाउल. यस. हाँ? और एक्टिवेटर. ओके, 4 एक्टिवेटर हैं. तो ये एक्टिवेटर है ना, ये एक्टिवेटर है. अच्छा, आप बना सकते हो ना इसको? यस. आई कैन डू इट. दिस इज दिस बॉक्स. ओके. बड़े पढ़ू. नहीं, उसको मत पढ़ो, छोड़ दो. आप देखो सही जैसे बना रही है वैसे ही हम बना रहे हैं. ओके. चलो तो इसको नेक्स्ट इसको दिया. हाँ. इसको दिया. सब बाहर निकाल के रखो. ये उड़वाएंगे. देखो वन मोर बाउल. कप्स हैं, कप्स नोट बाउल. चलो. कप्स. ये मेरे काम 2 cups and वो तो दिखा दिया. इसमें से निकालो ना, दूसरा डब्बे से. इसमें क्या है? चम्मच. एक्टिवेटर एंड स्लाइम. वाइट स्लाइम. ये थी पानी वाली स्लाइम. ये वाइट पानी वाली स्लाइम. ये वाइट वाली. ओके. अब मैं इसको रख रही हूँ. आप ये टेबल. जल्दी से प्रिपेयर कर लो सब कुछ. चल स्टार्ट कर दे. मैंने 2 कप्स लिए. 2 बाउल्स लिए. और ओके. मैंने उसको स्लाइम में बना. और मैं स्लाइम बनाऊंगी. ओके, आपको आती है? वन पहले इसमें ये डालूंगी. फिर ये दोनों चू चाहिए. ओके, चलो जल्दी करो. डू इट फास्ट. खोलो से. कांट यू ओपन दिस? यस आई. यू कैन. अरे वाह, बस हाफ. बस भर जाएगा फिर कप. बस.
अब इसमें हम थोड़ा सा ही डालते हैं हाँ क्योंकि फिर खराब हो जाते हैं। नेक्स्ट मीडियम में नहीं आता ये। हाँ, तो फिर यूज़ कर लेंगे ना हम इसको। मैं आप अपने फ्रेंड के साथ खेल सकते हो, है ना। यस। अब ये वाला वाइट में डालोगे, इसमें डालोगे दूसरे वाले कप में। आपने ज़्यादा डाल दी इसमें। क्यों? हाँ, इसमें थोड़ा सा आप ज़्यादा नहीं डालना, कम डालना इसको, वाइट वाले को। अरे निकल जा। नहीं निकल रहा, आएगा आएगा आएगा। निकलना, चम्मच से निकालू। ओपन कर रही हूँ। मैं कलर स्टार्ट। मैं कलर ओपन कर रही हूँ। मम्मी ने क्या बोला था पहले ग्रीन। इसको रखते हैं। हाँ, अब आपको इसको ओपन करके देखो इसको ओपन कर सकते हो आप इसको ओपन। तो देखते हो ना, बहुत सारी यूट्यूब वीडियो देखते हो कैसे कैसे डालते हैं, पता है ना आपको। बस और डालो। मम्मी पापा ये हमारे नेक्स्ट में काम आ जाएंगे। चल थोड़े थोड़े सब डाल दे, सारे कलर यू कैन ना यूज। चू अरे कलरफुल बन जाएगी फिर आपकी स्लाइम। देखो ऐसी बनेगी, ऐसी। ठीक है। ये बन नहीं रहा है हमको बनानी है ऐसी स्लाइम। पापा, ये बन नहीं हो रहा। और आपको ये दूसरे वाला कलर यूज करना है ना। और डालो। क्योंकि मैंने पुट मोर ड्रॉप्स। बस बस, दैट्स इट। अब आपको डालना है शाइनिंग कलर। ऐसे नहीं डलेगा वो। चम्मच से और इसमें मत डाल, इसमें मत डाल। मिक्स नहीं होगा। चलो अब ये डालो। ऐसे करूँ? हाँ, पहले ये डाल दो, बॉल्स, कलरफुल बॉल्स डालो, सारे डाल देना। सॉरी, अभी तो मम्मी के काम नहीं आएंगी ये। बड़े कौन दूसरी वाली एक्टिविटी में। हाँ। अरे ये तो कर ले पहले। आई तुमसे बड़ा। हाँ हाँ, अच्छे से मिक्स कर स्पून से। अब एक्टिवेटर डालेंगे। थोड़ा सा डाल दिया, अब इसको हम मिक्स कर दिया। हाँ, मिक्स इट। मिक्स कर देंगे एक्टिवेटर को। मिक्स इसको भी डाल दे, वाइट वाले और को। बच चम्मच छोड़ दो इसको, वाइट वाले को डाल दे। यहाँ पे रख दे इधर। हो जा, ए हो जा बाबला। स्पून से निकाल दे। खराब बनेगी नहीं बनेगी ना, अगर आप मिक्स करोगे तो अच्छी बन जाएगी। कर कर कर, अभी बहुत खेलती थी ना। अब चलेगा पता आपको। चल चल कर कर। डाल दिया, डालो। बनाती रहे, मिक्स करती रहे। बन गई? नहीं बनी अभी तक? अच्छा, बन तो गई आपकी अच्छी वाली। बनी है ना? चिपकते बहुत है। हाँ, ये चिपकती बहुत है ये। एक्टिवेटर और डालना है? थोड़ा सा और डालो। थोड़ा चिपक रहा है इन पे। दिखाओ, मैं डालूं? नहीं, आपके हैंड तो फिर गंदा हो जाएगा ना वो। बनाते मैं गेट थी। बन गया ना काजू, है ना? नो, नहीं बना? थोड़ा सा और मिक्स करना पड़ता अभी और मिक्स करेगी? Yes. नहीं, मेरे को लगता है बन गया है अब। आई थिंक इट इज डन। वी डोंट नीड टू ऐड मोर। है। वेट, यू नीड मोर टाइम। अरे नहीं काजू, आई थिंक इट्स डन। नो डैडी। You can say your friend, my dear friend, that I have made this slime. डैडी नो। No, चम्मच से निकालो ये। चम्मच से। वाह, ये बन गई काजू, ये तो है ना? नो। नहीं बनी? बन गई स्लाइम। वे
फिर ऐसे नहीं कर, गिर जाएगी कपड़े पे। अरे वाह, ये तो बन गई काजू आपके हैंड पे, है ना। आपने नए नए वाली स्लाइम बना दी है। यू मेड न्यू स्लाइम। अब इसमें कुछ और मिक्स करना है, और तो कुछ मिक्स होगा ही नहीं, है ना। फिर दोबारा बनाएंगे नई वाली, ठीक है। ये वाली? हाँ, नहीं वो वाली। अब बोलो, अब बोलो बाय फ्रेंड्स, बोलो ना। बाय फ्रेंड, मिलते हैं नई वीडियो में। मिलते नहीं मज़ा आ रहा है। अच्छा, अरे वाह काजू, ये तो अच्छा डिजाइन बन गया, दिखाओ, करो करो फिर दोबारा। ठीक है, ऐसे करो ना, ऐसे। वाह, ये तो आपने स्पाइडरमैन का वो बना दिया, वेब।